ये लड़का और लड़की दोनों स्विमिंग पूल में एंजॉय कर रहे होते हैं, तभी इन्हें हल्का सा कुछ पानी के अंदर महसूस होता है। और ये यहाँ पर देखते ही नीचे के पानी में अचानक क्या हो रहा है, और देखते ही देखते पानी बहुत ज़्यादा स्पीड से हिलने लग जाता है और ये फटाफट से दोनों बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। और ये देखिए आप, बहुत ही ख़तरनाक स्पीड से पानी हिलना स्टार्ट हो जाता है। यह वीडियो ये बैंकॉक के, जहाँ पर अभी रिसेंटली भूकंप आया था, वहाँ की एक किसी होटल की फुटेज है। और ये देखो भाई, कितना ही खतरनाक मंजर है। क्या आपके साथ कभी कुछ ऐसा हुआ है? तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना इस वीडियो को ना भूलें।